सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों भाई। अबे क्या हो गया? ये मेरा आज हम आए रंग बिरंगी हवाएं। The Bluetooth device is ready to pair. गुल बदन दिल बदन बेसरा नबामन चमे शरा उफ्त कुश्त मनारा दोस्त बे तक मना तई कमा वशामत मन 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 दुस्ता बड़ा जल मकामा सिवाय अलग आवाज में निकालेंगे। कोई बदन दिल बन बेचारा नबामन तचमे शारा उफ्त कुश्त मनारा दुख बे सब मना तई कमा नबामन मन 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 दुस्त तेरा एल मकामा जाने मेरी तो ज़ुबान यार मकामा ज़ुबान। अब अलग आवाज। गुल बदन दिल बन बेचारा नबामन तचमे शारा उफ्त कुश्त मनारा दुस्त बे सब मना ये आवाज अच्छा नहीं है। आप दूसरी आवाज। गुल बदन दिल बन बेसरा नबामन तचमे शारा उफ्त कुश्त मनारा दोस्त बे सब मना तई कमा वशामत मन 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 दुस्त तेरा यार मकामा ये तो जाना मनी तो दीवार एल मकामा अब इसके बाद वाला Telephone is around. No one can tell मेरा भाई सिर्फ इसके मेरा भाई सिर्फ ओ सिर्फ ऐसे करता है ये मेरा बहन। ऐसे ये देखिए आप लोगों को लगता है ये मेरा है, ये मेरा वो रहा उस में जहाँ मैंने टिकटॉक बनाया था। ऑरेंज येलो वाला कमरा है, बेड के ऊपर में बैठा। ये तो मेहमान खाना है, यहाँ पे मैं वीडियो बना रही हूँ। यहाँ पे ये हमारा मेहमान खाना है। The Bluetooth device is ready to pair.
ये तो हमारा मेहमान खाना है, यहाँ आके मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो कमरा तो वो है जहाँ मैं टिकटॉक बना रहा था, बेड के ऊपर बैठा था। शुक्र है कि वो सबको आता है, वरना अमीर इस बात का भी मजाक बनाते, गरीब था इसलिए मर गया। और वो सुना है ना, कुत्ते भौंकते हैं अपना जिंदा रहने के राज दिलाने के लिए, मगर जंगल का खामोशी शेर का मौजूदगी बयान करता है। अगर आप लोगों को मेरा नंबर चाहिए, कमेंट सेक्शन में मैं अपना नंबर देख रहा हूँ, उसमें से मेरे तो अल्लाह करे ये गाना लगा के करना। अच्छा, आज के लिए नहीं, तब तक के लिए अल्लाह। आज का वीडियो इतना ही, तब तक के लिए लाइक, अगर आप इस चैनल में नए, लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिए एंड कमेंट करना ना भूलिए। कि